दोस्तों चाइना का ये बंदा एक बैलेंस आर्टिस्ट होता है जो कांच की बोतलों को कुछ इस प्रकार बैलेंस कर देता है जिसे देखकर हर कोई हैरान रह जाता है। लेकिन आज इस आदमी से काफी मेहनत करने के बाद भी कांच की बोतल बैलेंस नहीं हो पा रही थी, लेकिन ये आदमी हार नहीं मानता और धीरे धीरे कांच की बोतलों को बैलेंस करने की कोशिश करता रहता है। ये आदमी इन बोतलों को बैलेंस करने के लिए खाना भी नहीं खा रहा था क्योंकि इसे इन बोतलों को बैलेंस करना ही था। 7 से 8 घंटे की मेहनत के बाद ये आदमी आखिरकार कुछ समय के बाद इन बोतलों को बैलेंस कर देता है। आदमी के इस टैलेंट के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर करें। कर दो यार एक क्लिक की तो बात है।